मॉर्निंग एवरीवन, आई एम कीर्ति शर्मा, योर इंग्लिश टीचर फ्रॉम तक्षशिला मॉडल सीनियर सेकेंडरी स्कूल। स्टूडेंट्स, टुडे इज 22 जुलाई 2020 एंड टुडे आई एम गोइंग टू टीच यू लेसन नंबर 5, नेचर्स मैसेज टू मैनकाइंड। एंड दिस चैप्टर इज इन द बुक ऑफ इंग्लिश रीडर इन क्लास 7th। Students, as you can take an idea with the name of this chapter, Nature's Message to Mankind means nature is giving us some message to the human beings or mankind. What is nature? Nature is that environment in which we are dwelling or we are residing, from where we are fulfilling our daily needs also. So, in this chapter, there is one play which is performed by many names like Mr. Cloud is there, Miss Trees is there, Miss Earth is there, Mr. Sea, Miss Ozone, Miss Breeze, Miss Lightning, Miss River, Mr. Sun, and the narrator. These all are the names of the natural elements, जो कि हमारे जो natural things हैं, उनके नाम हैं trees or natural things, earth, moon. These are the things which are present in this universe. In this chapter, these all names or these all elements have discussed their problems, how they are depleting or how they are degrading their quality just because of human activities. How human activities are affecting their shapes, how human activities are affecting their quality and quantity also. In this chapter, we will also know what is the pollution, what are the environmental protection we should take care of, and there is a play reflecting the anxiety of nature towards man's selfish and careless attitude. How nature is reflecting his its worries towards man's selfish and careless nature. Selfish means right now human beings are only thinking about themselves only. सिर्फ वो अपने बारे में सोच रहे हैं. They are even not thinking about their next generation. How they are using all the natural resources and how these resources are going lessen their day by day. First of all, what is pollution? Pollution होता क्या है? Pollution is the introduction of harmful natural or harmful materials into the environment. Whatever we are adding and which is not good for this for our environment is known as pollution. And the material which we are adding or which we are putting into the environment is called or are known as pollutants. जो कुछ भी हम अपने environment में अपने यूज की हुई चीजों को थ्रो कर रहे हैं, दैट इज नोन एज पॉल्यूशन एंड पॉल्यूटेंट्स. पॉल्यूटेंट्स कैन बी ऑफ टू टाइप्स. फर्स्ट वन इज नेचुरल पॉल्यूटेंट्स एंड सेकंड वन इज मैन क्रिएटेड एलिमेंट्स. दो तरीके के एलिमेंट्स होते हैं जो कि हमारे एनवायरमेंट को या जो हमारी नेचर है उसको पॉल्यूटेड करते हैं. नेचुरल एलिमेंट कैन बी सच एज वॉल्केनिक एश. वॉल्केनिक इरप्शन, यू हैव ऑल हर्ड दिस वर्ड. जब वॉल्केनोस फटते हैं तो उसमें से एक ऐश निकलती है, राख निकलती है, जो कि एनवायरमेंट को गंदा करती है. बट स्टिल दिस इज ऑल्सो बेनिफिशियल फॉर द पर्टिकुलर प्लेस. माना कि वॉल्केनो के जो वॉल्केनोस जो फटते हैं उसकी वजह से आसपास की जो जमीन है बिल्कुल बैरन हो जाती है, बट जो ऐश और जो भी मटेरियल उसके अंदर से निकलता है दैट इज टू मच फर्टिलाइज. सेकेंड वन इज ह्यूमन क्रिएटेड सच एज व्हाट आर द थिंग्स व्हिच ह्यूमन बीइंग्स आर एडिंग इन दिस एनवायरमेंट.
such as trash or runoff produced by factories. घर का even हम जो घर का कूड़ा है, garbage है, trash है, जो उसको हम ऐसे ही यूं ही throw कर देते हैं कहीं भी, it creates what? Pollution. It creates pollution. Second one is there are here nowadays in the era of industrialization, we are throwing our runoff produced by the factories in the river directly, and finally river goes and fall into the sea. हम अपना जो कूड़ा है और इवन अपनी जो ट्रैश है और जो भी हमारा रन ऑफ प्रोड्यूस बाय फैक्ट्रीज है वो हम सारा कहाँ थ्रो कर देते हैं, रिवर्स में थ्रो कर देते हैं, देन इट गोज इनटू द सी. फाइनली व्हाट हैपेंस, फाइनली होता क्या है कि बहुत सारा जो कूड़ा है वो ग्रेजुअली ग्रेजुअली इंक्रीज होता चला जाता है और इससे पॉल्यूशन बढ़ता जाता है. व्हाट पॉल्यूशन डज, इट डैमेज द क्वालिटी ऑफ वॉटर एंड एयर. इससे क्या होता है, जो एयर की क्वालिटी है वो भी डैमेज होती है और इसके साथ साथ जो वॉटर की क्वालिटी है वो भी डैमेज होती है. और बोथ थिंग्स आर एसेंशियल फॉर एवरी ह्यूमन बींग. एयर भी बहुत जरूरी है और वॉटर भी बहुत जरूरी है. वी कैन नॉट लिव विदाउट एयर और वी कैन नॉट लिव विदाउट वॉटर एज वेल. ना हम पानी के बिना रह सकते हैं ना हम एयर के बिना रह सकते हैं. इफ वी ड्रिंक dirty water, if we breathe in dirty air also, then we will get infected और बहुत सारी diseases जो हैं वो हमें लग जाएंगी. You all know there are many types of pollution, air pollution, noise pollution, water pollution, land pollution, various pollutions are there. If this is the high time to take action, if we will not take action at this moment, then definitely we will be in trouble. हम definitely परेशानी में आएंगे. So with the help of this play, the narrator is trying to warn the human kind how nature is discussing its problem. Or still nature is saying we are not here to harm the people. We are here to warn the people. हम यहाँ लोगों को नुकसान पहुँचाने नहीं आए. हम यहाँ लोगों को warn करने आए कि this is the high time. अपने आप को ठीक कर लो, अदरवाइज देयर विल बी अ ड्रास्टिक चेंज इन द एनवायरनमेंट. दीज चेंजेस कैन बी इन टर्म ऑफ ग्लोबल वार्मिंग व्हाट वी आर फेसिंग राइट नाउ. वेदर चेंज है, एनवायरमेंटल चेंजेस आर देयर, ग्लोबल वार्मिंग इतनी ज्यादा है, मींस ग्लेशियर्स आर मेल्टिंग. ग्लेशियर्स जो है वो मेल्ट हो रहे हैं और एक टाइम ऐसा भी आ सकता है कि अर्थ पर इतना पानी हो जाए कि इवन हमारे लिए रहने के लिए भी जगह ना बचे. As you all know that जो ड्रिंकिंग वाटर है वो सिर्फ 1% है हमारी अर्थ पर, लेकिन बाकी सारा जो पानी है, पानी तो बहुत है बट दैट इज ऑफ नो यूज फॉर अस, हमारे लिए उसकी कोई यूज नहीं हो पाता. सो ग्लोबल वार्मिंग हो गया. सेकेंड इश्यू इज वॉट, सेकेंड इश्यू इज ओजोन लेयर. एज यू All know, as you are all are reading newspaper, newspaper में भी आप लोग पढ़ रहे हैं कि जो ozone layer है उसमें एक hole होता जा रहा है. That hole is just because of कि हमारा जो environmental pollution है बहुत ज्यादा बढ़ रहा है. What कैसे बढ़ रहा है? Right nowadays in a house, किसी भी house में, in a house there are 2, 3 or more than 3 cars are available. हर घर में दो या दो से ज्यादा कार्स अवेलेबल हैं एंड जस्ट बिकॉज ऑफ दीज कार्स एंड व्हीकल्स, इनमें से एक धुआं निकलता है विच मेक्स आर एनवायरमेंट पॉल्यूटेड, जो कि हमारे एनवायरमेंट को बहुत गंदा करता है और खराब करता है. उसकी वजह से धीरे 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 हमारी जो ओजोन लेयर है, यू ऑल नो व्हाट इज द वर्क एंड व्हाट इज द रोल ऑफ ओजोन लेयर इन आवर लाइफ. ओजोन लेयर जो है वो हमारे सन की जो अल्ट्रावायलेट रेजेस हैं उनको डायरेक्टली अर्थ पर आने से स्टॉप करता है. अगर ओजोन लेयर नहीं होगी तो हमारी जो अर्थ है उस पे सन की रेज है वो डायरेक्टली आएंगी, जिसकी वजह से बहुत सारी डिजीजेस भी हो सकती हैं और हम बर्न भी हो सकते हैं. बट जस्ट बिकॉज ऑफ दिस पॉल्यूशन, जस्ट बिकॉज ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज, ओजोन लेयर में एक छोटा सा होल हो गया है
जिसकी वजह से कि बहुत सारी चीजें खराब हो रही हैं। नाउ कम टू द वाटर पॉल्यूशन इन दिस प्ले वाटर इज देयर विच इज सॉरी सी इज देयर वॉट इज देयर इन द सी वॉटर ओनली सी इज ऑल्सो सी एंड रिवर बोथ आर टेलिंग अबाउट देयर प्रॉब्लम्स। देयर प्रॉब्लम इज वॉट कि ह्यूमन बींग्स वॉट दे आर यूजिंग वॉट एवर दे यूज इन देयर हाउसेज दे जस्ट थ्रो आउटसाइड देयर हाउसेज। अनदर थिंग वॉट एवर देयर वेस्ट इज इन द फैक्ट्रीज दे डायरेक्टली पुट और दे डायरेक्टली थ्रो देयर फैक्ट्री वेस्ट इन टू द रिवर। जैसे रिवर में जाता है और वो रिवर की वजह से धीरे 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 वो सारा जो पॉल्यूशन है वो आगे बढ़ता चला जा रहा है, जिसकी वजह से कि क्या प्रॉब्लम्स हो रही है कि जो हमारा वाटर है वो बहुत ज्यादा गंदा हो गया है। सो वी हैव डिस्कस्ड एयर पॉल्यूशन लाइक क्लाउड लाइटनिंग ब्रीज ऑल दीज प्रॉब्लम्स वी हैव डिस्कस्ड। देन वी डिस्कस्ड लैंड पॉल्यूशन, हम कहीं भी कूड़ा फेंक देते हैं अपने घरों का, घर की जो गंदगी है वो भी फेंक देते हैं, हम कहीं भी स्पिट कर देते हैं विच क्रिएट्स पॉल्यूशन। सो लाइक दिस इन दिस प्ले अर्थ डिस्कस्ड इट्स प्रॉब्लम। देन ओजोन ओजोन लेयर आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड विद यू ऑल। इन दिस प्ले ऑल द थिंग्स आर टेलिंग अस अबाउट द प्रॉब्लम्स व्हिच इज क्रिएटेड बाय ओनली द ह्यूमन बीइंग्स। सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन बीइंग्स हैं जिन्होंने कि इस प्रॉब्लम को क्रिएट किया है। दिस इज इवन With the help of this play, the narrator is trying to warn us that this is the time when we should protect our environment. कहते हैं ना कि save water, save earth. अगर पृथ्वी को बचाना है, अर्थ को बचाना है, तो उसके लिए हमें वाटर को भी बचाना होगा। अगर वाटर नहीं बची तो वाटर नहीं बचा तो अर्थ पर लाइफ भी पॉसिबल नहीं है। अगर हम पॉल्यूशन को अभी तक नहीं रोक पाएंगे तो आगे भी प्रॉब्लम्स बढ़ती चली जाएंगी। सो दिस इज ऑल अबाउट दिस चैप्टर, किस तरीके से हमने पॉल्यूशन को रोकना है और किस तरीके से सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन ढूंढना है। बेस्ट सॉल्यूशन व्हिच इज गिवन इन दिस चैप्टर बाय द नरेटर इज इन सारी प्रॉब्लम्स का जो अभी हमने डिस्कस की उनका एक सबसे अच्छा सॉल्यूशन जो है वो नरेटर ने बताया, दैट इज Human beings should plant more and more trees. Human beings को ज्यादा से ज्यादा trees को plant करना चाहिए, because जो trees होते हैं वो they inhale carbon dioxide and exhale oxygen. वो carbon dioxide को oxide को ले लेते हैं और oxygen को बाहर करते हैं, जो कि हमारे environment को काफी अच्छा कर देगा. Nowadays people are even focusing on this activity. बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने कि बहुत सारे मूवमेंट चलाए हुए हैं कि टीच वन प्लांट वन टीच वन और ईच वन, मींस हर इंसान को एजुकेटेड बनना चाहिए, हर इंसान को प्लांट को ट्री को छोटे छोटे प्लांट्स को लगाना चाहिए और हर इंसान को इस इनिशिएटिव को लेना चाहिए ताकि हम किसी भी तरीके से अपनी अर्थ को बचा सकें। सेकेंड वन इज वॉट सेकेंड वन इज स्टॉप पॉल्यूटिंग द रिवर्स। जो रिवर है इस तरीके का हम सिस्टम डेवलप करें, इस तरीके की चीजों को हम क्रिएट करें ताकि एक रिसाइकल होती जाए चीजें, पूरा एक सिस्टम बनाए कि जिससे कि जो हमारा वेस्ट है वो भी हमारे किसी भी तरीके से यूज आए। और इफ जो हमारी चीजें वेस्ट है वो हमारे यूज की नहीं है तो इस तरीके से हम चीजों को थ्रो करें या हम उनको डिस्ट्रॉय करें कि वो हमारे एनवायरनमेंट को डिस्ट्रॉय ना कर पाए, कि वो हमारे एनवायरनमेंट को खराब ना कर पाए। सिर्फ जो हमारी चीजें यूज की नहीं हम उनको इस तरीके से खत्म करने की कोशिश करें। अगर हम इन सब चीजों पे ध्यान दे पाएंगे देन ओनली वी विल बी एबल टू प्रोटेक्ट आवर एनवायरनमेंट। दस जो ट्रीज है वो द ट्रीज आर दी ओनली सॉल्यूशन ऑफ ऑल दीज प्रॉब्लम्स। Now we will do the exercise and question answers of this chapter. Students, first of all you will write down the summary of this chapter in your fair notebook. Then you will write
word meanings which are given in your book, and then you will try to frame sentences with the help of those words already given in your book. Then we will do the question answers. Thank you. Have a nice day.